तो ये अभी है मॉर्निंग का टाइम और अभी बच्चों के लंच में रेडी कर रही हूँ। यहाँ पे चिकन डोनट्स मैंने फ्राई कर लिए हैं और अब्दुल अहद चिकन डोनट्स लेकर जा रहा है लंच में और बाकी बच्चों के अलग अलग लंच है। तो यही थोड़ा मुश्किल होता है। मैं बोलती हूँ एक चीज़ हूँ जो तीनों के लिए बना दूँ, लेकिन फिर ये होता है कि कभी कोई चीज़ कोई खाता है कोई नहीं खाता है। तो यहाँ पे क्रश फिर है ना ब्रेड जाम लेकर जा रहा है, साथ में वेफ़र हो गया बिस्किट वो लेकर जा रहा है, और है ना फिर मुंता के उसको फिर ब्रेड जाम अच्छा नहीं लगता तो कभी खाती है कभी नहीं, तो उसके लिए मैंने अंडा फ्राई कर दिया है। तीनों के अलग लंच बने। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब फैमिली कैसी है? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक, बच्चे भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो जी सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो जी अभी ये आजकल ये है कि रूटीन बना गर्मी की वजह से बिल्कुल भी व्लॉग बनाने का दिल नहीं करता, क्योंकि इतनी गर्मी होती है, इतनी ज़्यादा गर्मी होती है। तो ऐसे में बच्चों को स्कूल भेजना, फिर घर का काम, बाहर का देखना, सारा कुछ देखना, तो फिर उसके साथ फिर मोबाइल पकड़ पकड़ के काम करने का तो बिल्कुल भी दिल नहीं करता, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज़्यादा है और इस वजह से फिर गर्मी में एक तो काम करना भी बहुत ही मुश्किल लगता है, क्योंकि बहुत ही, और अभी तो जिस कंडीशन में मैं हूँ प्रेगनेंसी में, तो उसमें तो और भी ज़्यादा गर्मी लगती है और बहुत काम करना मुश्किल हो जाता है। तो बहरहाल घर का बाहर का दोनों का काम कर तो लेती हूँ मैनेज, लेकिन काफ़ी मुश्किल भी होती है। फिर ये होता है कि वीडियो ब्लॉग नहीं बना पाती क्योंकि थक जाती हूँ। और अभी तो डॉक्टर ने वैसे भी मना किया था, ज़्यादा खड़ा भी नहीं होना, ज़्यादा बैठना भी नहीं है, ज़्यादा चलना भी नहीं है। तो ऐसे में फिर है ना मैं थोड़ा काम करके फिर लेट जाती हूँ, फिर थोड़ा काम करके फिर लेट जाती हूँ, क्योंकि मैनेज तो करना ही है, मुझे ही करना है, अकेली हूँ तो सारा काम मुझे खुद ही देखना पड़ता है, खुद ही करना पड़ता है। तो जी अभी बच्चे गए हुए हैं स्कूल, बस स्कूल से आने वाले हैं और आज देखते हैं कि बच्चों का मूड कैसा है, क्योंकि एक तो गर्मी में सालन रोटी बच्चों को अच्छा नहीं लगता, फिर ये नहीं खाना, वो नहीं खाना, ये नहीं खाना। अब देखते हैं आज ये जो घर में सालन बना हुआ है वो बच्चे खाते हैं कि नहीं खाते, और बाकी जो रूटीन होगी वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो जी चलते हैं, अभी देखते हैं नाया को क्या हुआ, रो रही है, देखूँ उसको क्या हुआ है। तो बच्चे स्कूल से आए थे, उन्होंने थोड़ा बहुत ही खाना खाया था। फिर है ना अभी है जी शाम का वक्त और बच्चों को भूख लग रही थी, तो फिर है ना बच्चे सोच रहे थे क्या खाएं क्या खाएंगे। फिर है ना उन्होंने बोला फ्रेंच टोस्ट बनाओ। तो अभी यहाँ पे शाम को मैं बच्चों के लिए फ्रेंच टोस्ट बना रही हूँ। यहाँ पे अभी कुछ के लिए एक दो ब्रेड पक चुकी हैं और बाकी बना रही हूँ। ये कि अभी दूध, चीनी, अंडा ये सब कुछ डाल के मैंने बच्चों के फ्रेंच टोस्ट बना दिए, और ये है कि उन्होंने खुशी खुशी फिर सब खा रही हैं। तो यहाँ पे हो गई चिकन बिरयानी और मीठे चावल। तो यहाँ पे अभी ये दोनों हमें पड़ोसियों से मिले हैं, तो उनको भी उनको प्लेटें बर्तन खाली करके दी और ये भी बच्चों को देने लगी हूँ। बच्चों को मीठा चावल बच्चों को भी बहुत पसंद है, मुझे खुद भी मीठे चावल बहुत पसंद है। तो जी आप बिरयानी खाओगे, मीठे चावल खाओगे, बिरयानी खाओगे? हाँ। मीठे चावल खाओगे? हाँ। आप खाओगी? आप अपने दोस्त के घर से खा के भी आ गई? आप हाथ धो के आई हो? अच्छा जी, तो आप क्या खाओगी, बिरयानी खाओगी, मीठे चावल खाओगी? ये वाला खाओगी? अच्छा आप जाओ दादी से पूछो मीठा चावल या बिरयानी का खा रही है। दादी को चावल देकर आई हो? चलो अब सारे बच्चे मिलके बिरयानी खा रहा है, कोई मीठे चावल खा रहा है, और मुंता तो अपनी दोस्त के घर से खा के भी आ गई है ना। तो ये है नेक्स्ट डे सुबह का टाइम, और यहाँ पे अभी मैंने फ्रीज़र से मलाई निकाल के रात को ही रख दी थी। तो अभी सुबह सुबह मैंने मक्खन निकाला, फ्रेश मक्खन, और यहाँ पे अभी बच्चों को ब्रेड गरम करके मक्खन लगा के तो अभी हम नाश्ता कर रहे हैं। बच्चों को मैंने दे दिए, और अब्दुल अहद को आना हलवा पूरी खाना है, उसकी छुट्टी होती है, छुट्टी वाले दिन इसका सैटरडे नाश्ता लाजमी हलवा पूरी से होता है। तो आना बाकी दो बच्चों ने नाश्ता कर लिया, अभी मैं अपने लिए भी ब्रेड गरम करके लेकर आ गई हूँ। तो यहाँ पे अभी मैं भी जी नाश्ता करती हूँ, और ये खीरे वगैरह मैंने काट लिए, साथ साथ रोटी भी पकाती जा रही हूँ, और इकराश को मैंने सालन रोटी दे दी है। और आज हम लोगों ने जी दाल बनाई है, काफ़ी दिनों के बाद बनाई है दाल, तो आज है जी मूंग की दाल मैंने बनाई है। तो बस अभी है ना मैं बाकी रोटी पका रही हूँ और बच्चों को सालन रोटी दे रही हूँ, आवाज़ दे रही हूँ कि आके खाना खाए। और ये है अभी जी शाम का वक्त, और ना मैंने फ्रिज साफ़ करना था, तो अभी मैंने एक साइड का
खोला है, अभी सारा सामान निकाल के बाहर टेबल पे रख दिया है। और अभी ये सारे शीशे के हैं और इनके खाने हैं ना बहुत ही एहतियात से निकालने पड़ते हैं, क्योंकि डर भी लगता है और भारी भी है काफ़ी वज़नी, कि डर भी लगता है कि गिर ना जाए, टूट ना जाए। और अभी ये फ्रिज वाला काम मेरा उधर ही रह गया। बीच में शेक की फरमाइश हो गई थी कि शेक बनाओ, तो यहाँ पे मैंने मैंगो शेक बना दिया। और अभी रात को बच्चे का आज बाहर अभी मैं काम कर रही थी तो बच्चे अंदर ही बेड पे ही सो गए थे। और अनाया को मैंने नहला धुला के डायपर पहना के सो दिया। कपड़े उसको मैंने नहीं पहने थे क्योंकि उसको गर्मी दाने बहुत ही ज़्यादा निकल गए थे, तो उसको अभी मैं गर्मी दानों का पाउडर भी लगाने लगी थी। और अभी ये है कि ये सारा सामान मुझे फ्रिज में भी रखना है। अभी सारा कुछ बाहर पड़ा हुआ है, 12 होने वाले हैं रात के। और ना काफ़ी थक भी चुकी हूँ। और बस ये है कि मैं नहा धो के फ़्रेश होके आ गई हूँ और फ्रिज को मैंने थोड़ी देर के लिए खोल दिया है। फ्रिज अभी चल रहा है। अभी ये है कि मुझे बस इसमें ना ग्लासेस वाले जो खाने और साइड वाले हैं वो प्लास्टिक वाले वो सारे अभी मैं लगा देती हूँ। और बड़े जो डब्बे हैं जो नीचे वाले डोर वाले बड़े खाने वो अभी मैं नहीं लगा रही, वो फिर मैं सुबह को ही लगाऊंगी, भले वो सही तरह से सूख जाए, क्योंकि अभी वो थोड़े थोड़े गीले थे। तो बस अभी काफ़ी थक भी चुकी हूँ और बस अभी जल्दी से फ्रिज का सामान रखते हैं, उसके बाद फिर सोना भी है। तो यहाँ पे मैंने सारे ग्लासेस लगा दिए, फ्रिज के शीशे वाले सारे खाने लगा दिए और देखते देखते 12:15 भी हो गए। तो बस अभी ये सारा सामान देखो टेबल से भी मैंने उठा दिया, जो कि फ्रिज में रखना था, जो कि ख़राब हो जाता बाहर। तो वो सारा सामान मैंने फ्रिज में, दूध दही मक्खन जो भी फ्रिज का सारा सामान था वो मैंने फ्रिज में रख दिया है। तो बस अभी चलते हैं, सोने की तैयारी करते हैं।